क्या आप जानते हैं दोस्तों, भारत की सबसे लंबा सफर तय करने वाली ट्रेन कौन सी है और ये कौन से शहर से यात्रा शुरू करती है? इस ट्रेन का नाम क्या है? तो चलिए जानते हैं। भारत के हर शहर और हर राज्य में रेलवे नेटवर्क फैला हुआ है। ट्रेन में हमारा लंबा सफर भी बाहर के नज़ारे देखते हुए आराम से कट जाता है। ये ट्रेन अपने सफर के दौरान 9 राज्यों से होकर गुजरती है। इस दौरान ये 4,273 किलोमीटर का लंबा सफर तय करती है। यह ट्रेन भारत के सबसे लंबे रूट आसाम के डिब्रूगढ़ से खुलकर कन्याकुमारी तक जाती है। यह ट्रेन रूट के दौरान 55 स्टेशनों पर रुकती है। यह ट्रेन अपना पूरा सफर करने में 80 घंटे और 15 मिनट का समय लगाती है। भारत में सबसे लंबा सफर तय करने वाली ट्रेन का नाम विवेक एक्सप्रेस है।